नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज की हम इस वीडियो के माध्यम से सीखेंगे कि किस तरह से 3 फेज लाइन को सिंगल फेज लाइन में डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम 3 फेज मीटर में रेड, येलो, ब्लू तीनों फेज और न्यूट्रल वायर को इनपुट करेंगे। इसके बाद 3 फेज मीटर से रेड, येलो, ब्लू एंड न्यूट्रल वायर को आउटगोइंग करके MCCB में इनपुट कर देंगे। इसके बाद MCCB से रेड फेज एंड न्यूट्रल वायर को आउटगोइंग करके सिंगल फेज DPMCB में इनपुट करेंगे। इसके बाद DPMCB से फेज एंड न्यूट्रल वायर को आउटगोइंग करके RCCB में इनपुट कर देंगे। इसके बाद RCCB से फेज वायर को आउटगोइंग करके सिंगल फेज MCB में इनपुट करेंगे और न्यूट्रल वायर को आउटगोइंग करके न्यूट्रल कनेक्टर में कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों, इसके बाद हम अपने ज़रूरत के हिसाब से लोड सिलेक्शन करके सिंगल फेज MCB के आउटगोइंग टर्मिनल के साथ डायरेक्टली कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों, ठीक इसी तरह से MCCB से येलो फेज एंड ब्लू फेज को आउटगोइंग करके सिंगल फेज लाइन में डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है।